ये देखिए जी, मर्दान में बहुत खूबसूरत बारिश हो रही है जी। ये 14 अगस्त का दिन है और बहुत ही सुहाना मौसम हो गया जी। आज़ादी के रंग निराले और बारिश के ढंग निराले। ये लोगों ने पनाह ली हुई है दरख्त के नीचे। बहुत ज़ोरों की बारिश है। कल तक क़यामत ख़ेज़ गर्मी थी और आज देखिए मौसम ठंडा हो गया। ये बारान रहमत है, अल्लाह की रहमत डबल हो गई है। एक तरफ आज़ादी और दूसरी तरफ मशकाल से और गर्मी से आज़ादी। सेलिब्रेशन कर रहे हैं। हमने भी साए में पनाह ली हुई है। देखिए ये एक भैया है उसके नीचे, और क्या चाहिए जी। बहुत ही खूबसूरत मौसम, ये देखिए मज़े का मौसम है। सख्त गर्मी और उसके बाद बारिश, क्या ही बात है, क्या बात।